वोल्टास का इन्वर्टर स्प्लिट एसी है। कस्टमर का शिकायत है कि जब एसी चल रहा है तो इसमें से फरफराहट की आवाज़ आ रहा है, जैसे हवा फंस फंस के आ रही है। जो कि फिल्टर है। फिल्टर एक पूरी तरह से साफ है। जो समस्या है इसका इवापोरेटर है, कॉइल है, उसके वजह से आ रहा है, क्योंकि ये हवा खींच नहीं रहा है। सभी जो रास्ता है वो पूरी तरह से ब्लॉक है। इस कंडीशन में जेट पंप के द्वारा बढ़िया से सर्विस करें, या इस गैस बैक करके एसी को उतार करके इसका इवापोरेटर को बढ़िया से जेट पंप के द्वारा सर्विस करें, तभी इसका समाधान हो पाएगा।